हेलो एवरीवन, बेली फूड में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए बनाऊंगी पनीर टिक्का मसाला ड्राई। इसमें स्पेशलिटी ये है कि इसको आज हम ओवन के बिना बनाएंगे, सटे स्टिक के बिना बनाएंगे, तवे पे बनाएंगे। तो चलिए अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। पनीर टिक्का मसाला बनाने के लिए हमको पहले पनीर को मैरिनेट करना पड़ेगा। तो मैरिनेट करने के लिए हम एक स्पेशल वाला मसाला रेडी करेंगे। तो ठीक है, आप एक काम करिए, ये मसाला के लिए आप एक बॉल ले लीजिए। इसमें डालिए आप दही। दही में मिलाइए गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, चाट मसाला पाउडर, हल्दी पाउडर, स्वाद के हिसाब से नमक, रेड चिली पाउडर और कश्मीरी रेड चिली पाउडर। इसके साथ भी आप मिलाइए इसमें 1 टेबलस्पून ऑयल। तो ये सब डालने के बाद आप इसको अच्छे से मिला लीजिए। ठीक है, इसमें जो मसाला पाउडर जो कुछ भी हम डालें ना, इसका मेजरमेंट आपको मेरे वीडियो के एंड में मिल जाएगा। ठीक है, इसीलिए आप वीडियो के एंड तक देखें, तभी आपको पता चलेगा इसका मेजरमेंट क्या है। ठीक है, तो ये देखिए पनीर टिक्का मसाला ड्राई के लिए जो स्पेशल वाला मसाला है ना, ये अब रेडी हो गया है। इसको आप एक साइड में रख दीजिए। अब चलिए हम आगे के प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। पनीर टिक्का मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है 500 ग्राम से पनीर। इसको पहले हम कट करेंगे। देखिए, इसको मैंने एक प्लेट में रख दिया है। इसको आप हल्के से चाकू को लगा के कट करिए। थोड़ी हम पत्थर कट कर रहे हैं, पनीर तो है ना, तो इसको आराम से कट कर लीजिए। इस तरह देखिए, कट करने के लिए मुझे आप फॉलो करिएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको बड़ा बड़ा पीसेस करने के बाद इसको बीच में ऐसे अलग करेंगे। देखिए, ये अब रेडी हो गया है। इसका थिकनेस मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए, ये पनीर का थिकनेस ऐसा ही होना चाहिए और ये पनीर का शेप जो है ना, ये रेक्टेंगल टाइप का होना चाहिए। तो ये पनीर अब कट होके रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम आगे के प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। पनीर टिक्का मसाला में मैं डालूंगी एक कैप्सिकम, टमाटो और प्याज। हमेशा आप इस टाइप का थोड़ा ग्रीन थोड़ा येलो वाला जो टमाटो रहता है ना, वो डालें। ज़्यादा पका हुआ टमाटो ना डालें इसमें। देखिए, इस टाइप का आप कट करिए। जो कैप्सिकम को, टमाटो को भी इस तरह कट कर लीजिए। देखिए, आप मुझे फॉलो करिएगा। लेकिन इसमें जो सीड वाला पार्ट है ना टमाटो का, वो निकाल लीजिए। अगर सीड रहेगा क्या होगा, टमाटो ज़्यादा पक जाएगा। इसीलिए आप थोड़ा थोड़ा कच्चा वाला टमाटो लीजिए। नहीं तो जब हम इसको टिक्का बनाएंगे ना, पहले ये क्या होगा, ये टमाटो पूरा भरता बन जाएगा। ठीक है, तो प्याज को भी इसी तरह कट कर लीजिए आप। देखिए, यहाँ पर हमारा टमाटो, प्याज और कैप्सिकम बिल्कुल रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, पहले जो मसाला रेडी करके रखे थे इसमें हम ये सबको मिलाएंगे। लेकिन यहाँ पर पहले मैं थोड़ा मिस्टेक कर दी थी। इसमें जो ब्लैक पेपर पाउडर को मिलाना मैं भूल गई थी, इसीलिए अब मैं इसमें मिलाऊंगी ब्लैक पेपर पाउडर, यानी कि काली मिर्ची का पाउडर। इसको आप कूट कर भी यूज़ कर लीजिए, इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है फ्रेंड्स। अब हम इसमें मिलाएंगे कटी हुई पनीर को। पनीर डालने के बाद इसमें आप डालिए प्याज, टमाटो, कैप्सिकम जो हम पहले कट करके रखे थे। तो चलिए ये सबको हम अब अच्छे से मसाला के अंदर मिक्स कर लेते हैं। तो इसके लिए आप हाथ को यूज़ करें, नहीं तो अगर आप स्पून को यूज़ करके इसको मिक्स करेंगे ना, ये पनीर
टूटने का चांस रहता है। तो हाथ को पहले आप अच्छे से क्लीन कर लीजिए, इसके बाद हाथ में ही इसको मिला लीजिए। तो देखिए ये अब बिल्कुल रेडी हो गया है मिक्स होके मसाला के साथ। अब हम इसको फ्रीज में मिनिमम 1 आवर के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब हमारा 1 आवर हो गया है। ये जो पनीर, बाकी सारे के सारे कैप्सिकम, ओनियन, टमाटो, ये मसाला में अच्छे से सेट हो गया है। तो चलिए अब हम इसको फ्राई करते हैं। तवे पे आप डालिए बटर और इसको लो फ्लेम पे आप थोड़ा गरम करिए। ये जब हल्का सा गरम हो जाएगा, इसके ऊपर आप डालिए पनीर। पहले हम पनीर पीसेस को फ्राई करेंगे, इसके बाद ही हम कैप्सिकम, ऑनियन और टमाटो को फ्राई करेंगे, ठीक है। इस टाइम पे आप गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखें। थोड़ा टाइम के बाद देखिए इसका एक साइड अच्छे से हो गया है। तो अब हम इसको दूसरे साइड को टर्न करेंगे। इस टाइम पे आप थोड़ा ध्यान से इसको टर्न करिए, नहीं तो ये टूट जाएगा बीच में से पनीर। दूसरे साइड को टर्न करने के बाद आप इसको हाई फ्लेम पे 1-2 मिनट के लिए पकाइए। इसके बाद ही आप इसको एक प्लेट में निकाल लीजिए। पनीर को निकालने के बाद अब हम सेम पैन में जो बच गया था हमारा कैप्सिकम, टमाटो और प्याज, इसको सेम प्रोसेस में हम अब फ्राई करेंगे। देखिए लास्ट में ये जो मसाला हमारा रह गया है, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। आप इसके लिए टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तो इसको भी, ये जब कैप्सिकम, टमाटो, पनीर जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा, आप भी इसको एक प्लेट में निकाल लीजिए। ये अब रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इस टाइप का एक जाली वाला एक लेंगे, ये मार्केट में अवेलेबल रहता है। तो इसको हम अब रखेंगे गैस के ऊपर। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो मसाला हमारा थोड़ा बच गया था, इसको क्या करेंगे, जो फ्राई करके रखे थे पनीर, पनीर के ऊपर लगाएंगे और जो मसाला वाला पार्ट है ना, इसको अब हम ऊपर रखेंगे, ठीक है। इस तरह करके सारे के सारे पनीर के साथ ये मसाला को हम लगा करके मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे, ताकि ये जो ऊपर वाला मसाला है ये अच्छे से ड्राई हो जाए। हम अब इसको लो फ्लेम पे ये स्टैंड को ऐसे ही पकड़ करके चारों तरफ घुमा करके पनीर को हल्का हल्का करके सेकेंगे। इसमें से क्या होगा, चारों तरफ से ये अच्छे से पक जाएगा। लास्ट में हम क्या करेंगे, एक के ऊपर एक पनीर को रख करके इसको हाई फ्लेम पे 1 मिनट के लिए पकाएंगे, ठीक है। इसके बाद हम इसको गैस से निकाल लेंगे। पनीर को निकालने के बाद इसके ऊपर अब हम रखेंगे प्याज, टमाटो, कैप्सिकम को, जो पहले हम थोड़ा फ्राई करके रखे थे तवे पे। तो इसको रखने के बाद सेम प्रोसेस में हम इसको भी लो फ्लेम पे सेकेंगे। फाइनली हम इसको हाई फ्लेम पे रख करके इसको भी निकाल लेंगे, ठीक है। अब हमारा पनीर टिक्का मसाला ड्राई रेडी हो गया है। मैं इसको एक प्लेट पे सजाऊंगी। देखिए कितना मस्त लग रहा है। इसमें स्पेशलिटी ये है कि इसको हर एक क्लास के लोग खा सकते हैं। इसमें टेंशन नहीं रहता है कि बाजार जाओ, सटे स्टिक खरीद कर लाओ, सटे स्टिक एक बार यूज़ करने के बाद इसका कुछ फ़ायदा नहीं रहता है। तो
आप ये प्रोसेस अप्लाई करके आप घर में आसानी से पनीर टिक्का मसाला ड्राई बना करके खा सकते हैं। तो मैं अब आपको एक पीस खा करके बताऊंगी। तो मुझे बहुत ही टेस्टी लगा फ्रेंड्स, बहुत ही यमी लगा। तो अगर आप घर में बनाने के बाद ये वाला रेसिपी आपको अच्छा लगे, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। पास में जो बेल बटन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आपको नोटिफिकेशन मिल सके। आज के लिए इतना ही। मैं फिर मिलूंगी आप सबके साथ एक नई रेसिपी के साथ, यमी वाला रेसिपी के साथ। तो मैं अब आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार, बाय बाय।